गांव के किनारे एक दादी रहती थी। उनकी एक प्यारी गाय थी लक्ष्मी। हर सुबह दादी लक्ष्मी से ऐसे बात करती जैसे अपनी बेटी से कर रही हो। फिर एक दिन गांव में भयंकर सूखा पड़ा। सबकी गायें मरने लगीं। पर दादी ने अपनी रोटी का आधा हिस्सा लक्ष्मी को खिलाना नहीं छोड़ा। दिन बीतते गए। फिर अचानक एक दिन आसमान में काले बादल छा गए। बारिश आई। खेत फिर से हरे हो गए और लक्ष्मी पहले से भी ज्यादा तंदुरुस्त थी। गांव वाले पूछने लगे, दादी आपने कैसे बचाया? दादी मुस्कुराईं, भावनात्मक टोन में, प्यार और बांटने से। कोई भूखा नहीं मरता बेटा। लक्ष्मी ने दादी का हाथ चाटा और सूरज ढलते ही गांव फिर से